हेलो गाइस, इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो हम जेब्रोनिक्स का अनबॉक्सिंग करेंगे कीबोर्ड को। इसके मॉडल नंबर देख लीजिए और इसकी प्राइस मैं बताऊंगा। अभी तक लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं कर लीजिए। इसकी इसकी मात्र प्राइस है 299 रुपीज़। ये मैंने अमेज़ोन से परचेज किया है। अगर आपको चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में इसकी लिंक दे दूँगा। और चलिए हम इसकी स्टार्टिंग करते हैं। सबसे पहले इसका बैक और राइट साइड देख लीजिए। यहाँ पे आपको देख सकते हैं, यहाँ पे रुपीज़ का चिन्ह मिलेगा अंदर ऑलरेडी। इसके फ़ोटो में भी ये मेंशन किया हुआ है। जैसे हम इसको क्लिप को ओपन करते हैं, 1 मिनट से हमारा कीबोर्ड दिखता है अंदर कुछ इस तरह से। यहाँ पे कुछ बिल वगैरह है अमेज़ोन का। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ कीबोर्ड है हमारा। और पूरा वीडियो में आप देखिएगा, अंत तक देखिएगा। और इसकी प्राइस मैंने बोल दी 299 है इसकी प्राइस। और ये कीबोर्ड देख सकते हो कुछ इस तरह से है। और अभी तो सब बढ़िया है, कीबोर्ड में कुछ प्रॉब्लम नहीं हैगी। और यहाँ पे ठीक ठाक है कीबोर्ड, मतलब ज़्यादा अच्छा भी नहीं है क्योंकि इसकी की साउंड अच्छी नहीं है। बाकी सब ऑलरेडी बेस्ट है। केबल की लेन भी अच्छी है। की साउंड इसका जो है ये बेस्ट नहीं है। अगर आपको नॉर्मल यूज़ के लिए चाहिए तो आप परचेज कर सकते हो, अदरवाइज़ इससे अच्छा आप ले सकते हो कहीं और से। तो मैं लिंक दे दूंगा दोनों की। ये देख सकते हैं रुपीज़ का चिन्ह ऑलरेडी है। ये मेरे लैपटॉप को मैंने ज्वाइन कर दिया है इसके साथ। और यहाँ पे देख सकते हो ऑलरेडी ये स्टार्ट हो गया है। मैं अभी आपको चालू करके बताता हूँ। इसका यूएसबी मैंने कनेक्ट कर लिया है। ये मेरे लैपटॉप में मैंने इसको कर दिया है। अब यहाँ मैं देख सकते हो। लाइक से सब्सक्राइब नहीं कर लीजिए। बाय बाय।